मीडिया के पत्रकारों पर थूकता है भारत। अपमान करना, खान सर के जूता के धूल के बराबर, दीपक सर के जूता के धूल के बराबर आपकी औकात है किसकी? आप भारत के किसी भी पत्रकारों की? आप खामखा बोल रहे हैं। अरे भाई, तो कौड़ी के, अरे भाई, जमीन आसमान का फर्क है। आप लोग अपने मुंह पर अपने थूक रहे हैं। पूरा वर्ल्ड थू कर रहा है भारतीय मीडिया पर, और देश का युवा भी पूछता है भारत कि आपका स्तर भाजपा की सरकार में इतना गिर गया जितना झुमका नहीं गिरा बरेली के बाजार में।